આજે મંત્રીમંડળનું વિસ્તરણ હતું અને એક નવા ચહેરાઓ છે જે મંત્રીમંડળમાં તેને લાવવામાં આવ્યા છે અને એક એવા લોકો છે જેને પડતા પણ મુકવામાં આવ્યા છે ત્યારે આ સમગ્ર ઘટનાને લઈને ઈશુદાન ગઢવી મંત્રીમંડળ ઉપર આકરા પ્રહાર કર્યા છે અને તેમણે એવું પણ કહી દીધું છે કે આવતા વર્ષમાં હવે લોકો જનતા છે જે મંત્રી નહી પણ સરકાર પણ બદલી શકે છે ત્યારે સમગ્ર ઘટનાને લઈને સુદાન ગઢવી શું કહી રહ્યા છે આપણે એ વિગતે વાત કરી વૈષ્ણવ

કઈ જ નહીં થાય મંત્રી બદલવાથી કઈ જ નહીં થાય એટલે સરકારમાં જ ખોટ છે ત્યારે મંત્રી બદલીને આપ શું જ કરશો કારણ કે મંત્રી ભલે અહીંયા હોય પણ હેન્ડલિંગ તો બધું દિલ્હીથી જ થાય છે તેવું કઈ અને સુદાન ગઢવી એવું કહ્યું છે કે આવનારા સમયમાં હવે સરકાર પણ બદલાઈ શકે છે ત્યારે સુદાન ગઢવીએ વધુમાં શું કહ્યું છે સૌપ્રથમ સાંભળીએ તમને ગુજરાતમાં છેલ્લા કહી દિવસો છે કિસાન કહે રહે છે સરકાર ફેલ છે મજદૂર કહે છે સરકાર ફેલ છે महिलाएं कह रही थी सुरक्षा व्यवस्था और सरकार फैल है कर्मचारी सरकारी कर्मचारी कह रहे थे बेरोजगार युवा कह रहे थे सरकार फैल है और जिस तरह से बोटाद और विशावदर में आम आदमी पार्टी ने जिस तरह से जनता का साथ जनता का विश्वास जीता ये भाजपा पूरी बौखलाई गई भाजपा ने पपेट रख दिए थे आपको मंत्री बना देंगे आपको मंत्री बना देंगे अरे एक घर में अगर अच्छी तरह से घर संभालने वाला ना हो ना तो परिवार का बजट पूरा नहीं हो रहा है और घर बर्बाद हो जाता है आपने मुख्यमंत्री मंत्रियों की ऐसी फौज दे दी गुजरात में और हर बार ऑल फॉर्मिला कि जब भी उनको एंटी एंटी आए बोले कि अच्छा ये अच्छे काम नहीं कर रहे वो फेल है ठीक है हम बदल देते हैं अब आप एक साल पहले दो हजार सत्ताईस के एक साल पहले मुख्यमंत्री भी बदलने लगी जो अगली बार बदले थे लेकिन इस बार जनता ने तय कर लिया है कि गड़बड़ चेहरों से नहीं होगी चेहरे तो वही है चेहरे बदलने से कुछ नहीं होता अब सरकार बदलनी है जनता ने तय कर लिया है। आपने आपके चहीते को बिठाने के चक्कर में पूरा गुजरात अभी बर्बाद कर दिया कर्ज में गुजरात डूबा हुआ है किसान परेशान है किसानों को लूटा जा रहा है बलात्कार हो जा रहे हैं भ्रष्टाचार हो रहे हैं ब्रिज पे ब्रिज टूट रहे हैं बेरोजगार युवाओं को नौकरी नहीं मिल रही है और जिस तरह से आम आदमी पार्टी ने सक्रियता दिखाई डेढ़ महीने में चौदह सभाएं की जो किसान का आंदोलन खड़ा हुआ किसान नेता जिसको आपने बर्बरता पूर्वक परेशान करने की कोशिश की उसके चलते ही मंत्रिमंडल में फेरबदल हो रहा है लेकिन जनता समझ गई है कि वही मुखोटा सिर्फ बदल रहा है आदमी वही है भाजपा की नीयत से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है ये चेहरे बदलने से अब जनता थक चुकी है बार बार चेहरे बदलते हैं और ये चेहरे इसलिए बदल रहे हैं क्योंकि ये मंत्री फैल है अब मंत्री फैल है तो अब उसका अर्थ यह हुआ कि दूसरे मंत्री भी आए वो भी फैल ही होंगे क्योंकि पूरी जमात ही फैल है क्योंकि दूध खराब हो गया है तो तपेली बदलने से पता ये दूध अच्छा नहीं हो पाएगा अब जनता ने तय कर लिया है कि दूध ही बदल देंगे दूध लेने का ठिकाना ही बदल देंगे दो हजार सत्ताईस आने दो पूरी सरकार बदलने के मूड में है जनता